ওখানে উনি এসেছিলেন, ওখানে এক বিরাট অস্ত্রাগার ছিল, ওখানে সুরাবিদারী ওনাকে ওনাকে স্থান পান করিয়েছিলেন। এই জন্য গাদি গাছা, যেই গাছের নিচে এসে সুরাবিদারী উপস্থিত হয়েছিলেন এই জন্য গাদি গাছা। এখানে ব্রজের একে অভিন্ন নন্দগ্রাম বলা হয়। শ্রী চৈতন্য মহাপ্রভু যখন নগর সংকীর্তন করতেন এইখানে আসতেন, পাশে আছে জগদানন্দ পণ্ডিত বলেছেন কুমির দহ, যদি আরেকটা কুমির দহ আছে কিন্তু প্রেম জীবার্থে বলছেন এখানে কুমির দহ। এই স্থানের মহিমা বাংলাদেশ বন মহারাজ, ইংলিশে কৃতজ্ঞ মহারাজ, হিন্দিতে শ্রীধর মহারাজ বলবেন। আমি প্রত্যেককে অনুরোধ করি দশ দশ মিনিট বলবেন। সচ্চিদানন্দ গৌর হরি কী জয়, গৌরদ্বীপ কী জয়, নন্দগাঁও কী জয়, বন্দুরা কী জয়, বৈষ্ণব কী জয়, চিরগৌরব কী জয়। গুরুদেব গৌরচন্দ্রায় রাধিকায় পরায় কৃষ্ণায় কৃষ্ণ ভক্তায় তর ভক্তায় নমো নমঃ। And first of all, offering millions and millions of Dhamma Dhanams to my most beloved Guru, Srila Nityananda Pradishtham, Astautara Sarasi Srimad, Srila Bhakti Karam Prandarayan Goswami Maharaj. And the same again unto our beloved Nityananda Pradishtham, Astautara Sarasi Srimad, Srila Bhakti Karam Swami, Srila Prabhupada, and all the Rupanuga Guru Vagya, and all our Chidambi Sannyasis, that is my Pooja Pad, Madhav Goswami Maharaj, and all the Vaishnavas, my Dandavat pranams to you. So we have come to Sri Gaudavan Dweep. This is the land of Kirtan Ras. We just heard an exhibition of this monumental Kirtan Ras. And it is the home, the place, the study of Srila Bhaktivinoda Thakur. Everywhere is Bhaktivinoda Thakur. Here in Surabhikunj, we will go to Swananda Sukhavakunj in a minute. Again, Srila Bhaktivinoda Thakur. Srila Bhaktivinoda Thakur is the root after he tried to murder all of the inhabitants of Vrindavan, drown them all. So he came here, and first of all, he inquired from grandfather Brahmaji, how do I pacify Krishna? Brahmaji is saying, you take Surabhi sometime, then Sachinandan Gaurahari appeared before him, the most wonderful darshan, satisfied his heart and forgave him for his offense of trying to drown the inhabitants of Braj. And then he told him, you will come with me and perform pastimes here in Navadvip, in my Leela, which is coming very shortly at that time. But Surabhi cow, she pulled him out. So this land of Navadvip is eternally residing, even at the time of the Pralaya, still Navadvip Dham is present. So Surabhi cow stayed here and performed many beautiful pastimes, and in today he went back to our beloved Bhaktivedanta Avadhut Maharaj. He has manifested all his temple, the guest house, so many Goshala, gardens and so on. He's done it practically single-handedly. So we are very grateful to have this place to perform our parikrama in, and shortly we'll go to Swananda Sukhavakunj. Here is the place where actually we saw it in this here. So Srila Bhaktivinoda Thakur ki jai, Surabhikunj ki jai, Gaudavandui ki jai, Kirtanaras ki jai, Srila Gurudev ki jai, Sachinandana Gaurahari ki jai, Gaura Premanande Hari Hari Ho. চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শিব সাদি গৌর ভক্তবৃন্দ, সবাই বলুন হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম হরে রাম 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 হরে হরে। শ্রী গুরুদেব শ্রী শ্রীমদ ভক্তি বেদান্ত নারায়ণ গোস্বামী গুরুজিকে অনুগত মে নবদ্বীপ ধাম পরিক্রমা করতে করতে আজ শ্রী
कीर्तनाख्य श्री गोद्रु द्वीप में हम लोग आज वैष्णव के अनुग्रह में यहाँ पर हम आए। सर्वप्रथम दर्शन सुरभि कुंड का यहाँ पर दर्शन अभी अभी हम लोग इंग्लिश भाषा में श्रवण कर रहे थे। इस स्थान की महिमा क्या है, ये स्थान क्या बोलते नवदीप धाम कौर मंडल और ब्रज मंडल में कोई भेद नहीं, एक ही समान। और जिस प्रकार ब्रज में श्री नंद गांव उसी प्रकार कौर मंडल के अंतर्गत ये जो सुरभि कुंड ये भी क्या है नंद गांव अभिन्न नंद गांव। यहाँ पर एक विशेष लीला हुई, ये गौर धाम और ये गौर नाम इतना दयालु और इतना कृपालु है कि कितने भी कोई किसी ने श्री कृष्ण के चरणों में अपराध किया हो वह अपराध पूर्ण रूप से क्षमा होता है जब तक यदि कोई गौर नाम का या फिर गौर धाम का आश्रय ना ले वो अपराध क्षमा नहीं होने वाला। और दूसरी ओर कहने का तात्पर्य ये कि यदि श्री कृष्ण चरणों में अपराध हो तो वह गौर नाम उच्चारण करने से और गौर धाम का आश्रय लेने से वह दूरीभूत हो सकता है। इसका साक्षात प्रमाण ये स्थान जैसे ब्रज में ब्रह्मा जी ने श्री कृष्ण के चरणों में अपराध किया अर्थात भगवान की ये लीला विनोद है। परंतु ब्रह्मा जी अंतर हुई जहां हम पहले दिन परिक्रमा में गए वहां पर उन्होंने गौर नाम का और धाम और धाम का आश्रय लिया और वही ब्रह्मा जी महाप्रभु जी की प्रकट लीला में एक उनके परिकर बनकर आए, इतना परम सौभाग्य प्राप्त हुआ। उसी प्रकार श्री कृष्ण लीला में इंद्र ने भी भगवान के चरणों में अपराध किया। क्या अपराध किया, इंद्र भगवान की भगवत्ता को नहीं मानना चाहे, इसलिए भगवान के अधिकारी देवता हैं इंद्र। भगवान लीला विलासी लीला विनोद करने के लिए लीला पुरुषोत्तम जो प्रकट हुए उनकी इच्छा है नाना प्रकार की लीलाओं का विस्तार करना। भक्तिराम ठाकुर जी कहते हैं जीवरे कारणे आसिया प्रपंचे लीला कैले सुविस्तार, जीवों के कारण भगवान यहाँ पर आकर लीलाओं का विस्तार करते हैं। और कल स्थान पर मैं इस बात को कह रहा था कि जिस प्रकार हमारे जीवों के अंदर 18 प्रकार के दोष होते हैं उनमें एक है मद अभिमान और भी ये भी है मत्सर्य। श्री कृष्ण इनको कोई किसी प्रकार का कोई भी फॉल्ट या कोई भी दोष स्पर्श नहीं कर सकता, परंतु भगवान अपनी इच्छा से यदि स्पर्श करना चाहे तो कौन उनको रोक सकता है। इसलिए जब नंद बाबा से ये श्रवण किया कि नंद बाबा इंद्र की पूजा करते हैं, श्री कृष्ण वहां पर मर्यादा की हानि के कारण उन्होंने इंद्र की पूजा को भंग किया। मर्यादा की हानि क्या है कि इंद्र सत्वगुण प्रधान देवता है और मेरे ब्रजवासी ये विशुद्ध सत्व में कलेवर है, तो विशुद्ध सत्व सत्वगुण की आराधना करेगा ये अनुचित है, ये मर्यादा के विपरीत है। बल्कि सत्वगुण को विशुद्ध सत्व की आराधना उपासना करनी चाहिए। इस मर्यादा की हानि को देखकर अनेक अनेक कारण है, परंतु एक ये भी बड़ा मुख्य कारण है कि यहाँ पर मर्यादा की हानि है। विशुद्ध सत्वय कलेवर कभी सत्वगुण की आराधना नहीं कर सकता। इसलिए श्री कृष्ण के कहने पर नंद बामन ने इंद्र की पूजा को भंग किया और अन्नकूट महोत्सव मनाया गया जहाँ पर श्री गिरिराज ने सब कुछ धारण किया। श्री कृष्ण ने गिरिराज जी की आराधना पूजना को आरम्भ किया और परिक्रमा इत्यादि किया। संक्षेप में कहता हूँ फिर माधव महाराज इंगित कर देंगे, तो इस प्रकार विस्तार से ब्रजमंडल में सुनेंगे। तो इस प्रकार गोवर्धन धारण लीला को उद्घाटित करते हुए इंद्र को जब उनके दूतों से पता लगा इस वर्ष मेरा आराधना मेरी पूजा नहीं किया जा रहा, मेरे को कोई भोग नहीं लग रहा, इंद्र क्रोधित हो गया और इंद्र ने क्रोध में आकर यही सत्वगुण प्रधान है वहां पर मद अभिमान होता है, इंद्र ने उसी समय आदेश दिया बिना विचार के आदेश दिया ब्रज को ध्वंस कर दो। और समंतक नामक मेघ आए और ऐसी भारी वर्षण होने लगा एक एक बूंद जैसे हाथी के सूंड के बराबर सारे ब्रज को ध्वंस करने का जो प्रयास हुआ।
उसी समय श्री कृष्ण अपनी भगवता को प्रकाशित करते हुए और समस्त माधुर्य को प्रकाशित करते हुए श्री गिरिराज जी के तलेटी पर जाकर अपने वाम अंग की कनिष्ठ उंगली पर और उसके नख पर श्री गिरिराज जी को धारण किया। बोलो श्री गिरिराज महाराज की। 7 दिन 7 रात तक गिरिराज जी को धारण किया, जहाँ पर समस्त ब्रजवासी उन गिरिराज जी के तले में आकर आज गिरिराज जी का शोभा को दर्शन कर रहे हैं। आज तक कभी ने किसी ने इतनी शोभा का दर्शन नहीं किया। कितने सुंदर हीरे मोती से जड़ित हैं श्री गिरिराज जी। और वहीं बलदेव प्रभु नाना प्रकार से नृत्य और संगीत करते हुए समस्त ब्रजवासियों के मन को अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं, क्योंकि बाहर क्या चल रहा है, करुण रस, और भीतर बलराम जी हास्य रस के द्वारा करुण रस उसको ढक रहे हैं। क्योंकि यदि ब्रजवासी बाहर देख लें कि कैसे आंधी तूफान चल रहा है, तो उनको कोई भय न लगे, किसी प्रकार का विक्षेप न हो, तो बलदेव जी ने उसका जो विपरीत रस है, हास्य रस के द्वारा समस्त ब्रजवासियों को अपनी ओर आकर्षित किया। ये गिरिराज लीला में सभी सेवक हो गए विराजमान है। श्री कृष्ण सारे ब्रज की सेवा कर रहे हैं, श्री यशोदा मैया श्री कृष्ण की सेवा कर रही हैं, उनको लाला को माखन खिला रही हैं, और सारे सखा गोवर्धन जी के नीचे अपनी अपनी लघुटियों को लगा दिए। बोलते कन्हैया तू ये मत सोचियो तूने गोवर्धन उठा रखे हो, हमने भी तुम्हारी सहायता कर रखी हो। तो कृष्ण कहने लगे तो थोड़ी देर तुम ही पकड़ लो, हम थोड़ा आराम कर ले। और जैसे लकड़ी लगाई टूटने लगी, बोलते पकड़ पकड़ ये भारी है, हमारी लकड़ियां कमजोर है, अगली बार पक्की लेकर आए। इस प्रकार से वहां पर हास्य विनोद सखाओं का सख्य रस के द्वारा श्री कृष्ण की सेवा, और वात्सल्य रस में यशोदा मैया कन्हैया को बीच बीच में माखन खिला दिए, लाला तू कहीं कमजोर ना पड़ जाए, आज तुमने ब्रजराज नंद बाबा का नाम सारे जगत में कितना प्रकाशित कर दिया, सारे तुम्हारे बाबा की जय जयकार करेंगे। इस प्रकार और दूसरी ओर राधा जी दूर दृष्टि से ही श्री गिरिराज जी से प्रार्थना भी कर रही है और क्रोधित अवध मुद्रा में भी बात कर रही है कि हे गिरिराज हमको सहन नहीं होता, हमारे श्याम सुंदर इतना भारी गोवर्धन को उठाए रखे हैं, और यदि आपने अपने वजन को हल्का नहीं किया तो हम आपको शाप दे देंगे। इस प्रकार ब्रज की कहावत है ना, कछु माखन को बल कछु सखा न कर सहाय, और राधा जी की प्रार्थना से गोवर्धन भरो उठाए। बोलो गिरिराज महाराज की। 7 दिन 7 रात तक लीला हुई, और उसके पश्चात जब इंद्र ने अपने दूतों से समाचार मांगा, बोलते महाराज इंद्र सारा ब्रज डूब गया, कोई वहां पर नहीं बचा। इंद्र बड़ा प्रसन्न हुआ, और इतने में दूत आकर कहने लगे महाराज कछु ना बिगड़ो, सब कुछ वैसे का वैसे ही हो। बोलते कहां है सब, बोलते सब गोवर्धन के नीचे हैं। एक छोटे से बालक ने 7 वर्ष के बालक ने गिरिराज जी को धारण कर रखा है, गोवर्धन पर्वत को धारण कर रखा है, और सभी सुरक्षित है, वहां तो एक तुलसी का पत्ता भी नहीं टूटा है। ये सुनकर इंद्र तो घबरा गया, कहीं ये मेरे प्रभु तो नहीं, कभी मेरे इष्ट तो नहीं, और बड़ी लज्जा आई, हाय मैंने अपने प्रभु के चरणों में अपराध किया। इंद्र आए ब्रह्मा जी के पास गए, ब्रह्मा जी मेरे को क्षमा मांगनी है, आप बड़े हैं, आप साथ चलिए, पितामह है तो बड़ों को साथ ले जाकर ही क्षमा मांगी जाती है। ब्रह्मा जी ने बोला नहीं भैया हम नहीं जाएंगे, हमने तुम्हारे से भी भयंकर अपराध किया, तुमने तो सारे ब्रजवासियों को एकत्रित करके मिलन कराया, और मैंने तो कृष्ण परिकर को ही कृष्ण से बिछो करवाया, हम नहीं जाएंगे। हाँ युक्ति दे सकते हैं, कृष्ण का एक नाम है गोपाल, गोपाल का मतलब जो गायों को पालन पोषण करने वाले, उनको गैया बड़ी प्रिय है, इसलिए गायों में सर्वश्रेष्ठ सुरभि गाय को ले जाओ, और उनको देखते ही उनका हृदय बिगड़ जाएगा। इंद्र सुरभि गैया के पास जाकर उनसे प्रार्थना निवेदन करके उनको कहने लगे आप साथ चलो। सुरभि गैया आई लेकिन दूर खड़ी रही, बोलते इंद्र मैं दूर खड़ी रहूंगी, निकट नहीं जाऊंगी, तुमने अपराध किया, तुम ही जाकर कृष्ण चरणों में प्रार्थना करो। इंद्र आए और कृष्ण के चरणों में प्रार्थना निवेदन परिक्रमा करते करते दूर श्री कृष्ण ने सुरभि गैया का दर्शन किया, और दर्शन करते ही इंद्र से थोड़े से प्रसन्न हो गए। लेकिन इंद्र के मन में बड़ा विक्षेप है कि हो सकता है भगवान प्रसन्न हुए कि नहीं हुए, हमको ठीक से पता नहीं, लेकिन बुद्धिमान है। भागवत जी क्या कहती है, कलयुग में कौन सुमेधसा है, कौन बुद्धिमान व्यक्ति है, वो कृष्ण वर्णम अनुषा कृष्ण संगोपम हस्त पार्श्वम,
यज्ञ संकीर्तन प्राय ये जनते ही सुमेद सा। वही बुद्धिमान व्यक्ति है जो गौर धाम का और गौर नाम का जो आश्रय लेगा। इंद्र ने बुद्धिमत्ता से काम किया और इसी स्थान पर आकर इंद्र गौर धाम का भी आश्रय लिया और गौर नाम का भी आश्रय लिया और गौर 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 करते हुए यही पर आकर इंद्र का अपराध भी क्षमा हुआ। हम लोग भी बड़े अपराधी हैं, धाम अपराध करते हैं, गुरु अपराध करते हैं, वैष्णव के चरणों में अपराध करते हैं, श्री विग्रह के चरणों में अपराध करते हैं। हमारा और क्या संबल है, हमारा कौन क्या आश्रय है? सच मानो शास्त्र कहते हैं, गुरु जी ने कहा, समस्त वैष्णव कहते हैं, जो गौर धाम का और गौर नाम का आश्रय लेगा निश्चित रूप से सारे अपराध उससे दूरीभूत हो जाएंगे और गौर चरणों में शुद्ध निर्मल प्रेम हमको प्राप्त होगा। हरे कृष्णा, एक बार हाथ खुले बोलो, बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे। बंगाली मायरा की बात है बाबा ना, तो देखा जैसा ना बंगाली का सब हिंदी में बात है। सबसे ज्यादा हिंदी नाम हमारा गुरु वैष्णव अनुरते श्रीधाम नवद्वीप परिक्रमा करते करते जे स्थान उपस्थित रहेछि एहि स्थान नाम होलो गोद्रुम। गो अर्थ होलो दादु, गो अर्थ होलो इंद्रिय, गो अर्थ होलो भेष, गो अर्थ होलो ग्वाल बाल, ध्रुम अर्थ होलो वृक्ष। এইখানে আমাদের ইন্দ্র এখানে বিশাল একটি অশ্বস্থ গাছ ছিল, যার নিচে ইন্দ্র এইখানে গোবর্ধন, গো মানে হলো ইন্দ্রিয়, বর্ধন অর্থ হলো যে ইন্দ্রিয়কে যিনি বর্ধন করেন, বা গো মানে বেদ বা গোপ গোপী তাদের যিনি বর্ধন করেন তিনি হলেন শ্রী গিরিরাজ গোবর্ধন। তিনি অতএব কৃষ্ণ তাদের যখন পূজালে বলে এত দিন পর্যন্ত তোমরা ইন্দ্রকে পূজো করে, যদি পূজো করতে হয় এই গিরিরাজ গোবর্ধনকে, বলি এই গিরিরাজ গোবর্ধন কোনো পাহাড় নয়। এই জন্য শ্রী চৈতন্য মহাপ্রভু রঘুনাথ দাস গোস্বামীকে তিনি দুইটি জিনিস দিয়েছিলেন, বলি এই গুঞ্জামালা নাই হলো শ্রীমতী রাধারানী, কৃষ্ণের পূজো করো, কেন জগতে 33 কোটি দেবতা আছে, কত দেবতা দেবে আপনারা প্রসন্ন করবেন, একে প্রসন্ন করুন আর একটা দেবতা মুখ খুলে বসে থাকবে। কেউ যদি কৃষ্ণকে যদি কেউ প্রসন্ন করতে পারে, তিনি কৃষ্ণকে আছে একটা লতা পাতার মধ্যে তো শক্তি আছে, ইন্দ্র চন্দ্র সূর্য তিনি প্রকট করে দিতে পারে। আর তুমি মনে করছো ব্রজবাসীরা হলো, হ্যাঁ আমার সেবক তুমি হলে স্বর্গের রাজা, যদি নন্দ বাবা বলে গোপাল গোপাল আমার একটা জুতি নিয়ে আসে, জুতোটা নিয়ে আসে, সেটা করে তিনি হাতে করে নাই, তিনি মাথায় করে, তিনি আসলে হিরো ইনি নিজে থেকে তিনি তার প্রতি আসক্তি হয়ে যায়। ব্রজের হিরো হলেন কে? আর বলো ব্রজের হিরো কে? কৃষ্ণই হলো ব্রজের হিরো। আর হিরোইনি কে? রাধারানী। বাবার কত পণ্ডিত আছে, তাকে তিনি আবার স্থান বুঝাই দিলেন, তিনি স্থান দিয়েছে নবদ্বীপ গ্রামে। যদি কেউ অপরাধ যদি অপরাধী করে তাকে তো উচ্চ স্থান দিতে হয়, তাকে নিচ স্থান দিতে হতো, কিন্তু যে নবদ্বীপ ধাম যে রাধারানী যে নয়টি কুঞ্জ তিনি প্রকট করছেন, এই নবদ্বীপ সবাই সেই প্রেমেতে ডুবে যাবে। কেন তিনি এখানে স্নান দিলেন? কারণ হলো
इनका अपराध करे छे किंतु करले की आवे सेखाने जे कृष्ण जे ब्रजपति देर संगे ब्रजवासी देर संगे नारायणी संगे संगत कृष्ण तो अनेक कार बना तो नहीं गोपी देर संगे कृष्ण साथ में कर सेखाने मिलन कर छे आज के मन से राधारानी ऐसे कहते ना कृष्ण जमन से राधा रानी के दर्शन कर छे आर दर्शन करते ना बोले बंसी तराज निपति तस्खलित मुसिकांडम यदि राधा रानी एक बार गोपी से के दर्शन करे ताकड़ दिए ढेगे दिए जाते गोपी पर दर्शन राधा रानी पर ना पड़े एक ने गिरिराज गोवर्धन की कर ले से कृष्ण के सर्वोत्तम लीला जे रास लीला से रास लीला से इंद्रदिनी से खाने सहाय कर छे एक ने ताकि समस्त अपराध दूर हो अनेक अनेक अपराधी वैष्णव अपराध गुरु अपराध नाम अपराध धाम अपराध हमारे जो कत अपराध आसे कोई सीख नहीं अतर एखाने हमारे से प्रार्थना करी हमारे समस्त अपराध दूर हुए नित्यानंद प्रभु एक नाम के नाम रे हाथ खुले छे हमारा के प्रार्थना करबो जाते से भक्ति रे मध्ये हमारा निगरा प्रवेश करत पाए निताई गौर ब्रह्मानंदे Oh, it's a dog.